बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह पाक के रहम करम और फजल के साथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से 27 दिसंबर 12वां महीना 2022 की न्यू वीडियो बना रहा हूँ शादेब गोट फार्म की तरफ से। काफ़ी सारे मेरे दोस्तों की फरमाइश आ रही थी कि शादेब भाई आजकल आप अपने जानवरों की वीडियो नहीं लगा रहे। तो दोस्तों, मौसम पहले थोड़ा सा आपको पता है धुंध वगैरह थी, तो इस वजह से अभी मौसम भी साफ़ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह से। आज मैं अपने दोस्तों के लिए 10 जानवर लेकर आया हूँ। बहुत ही खूबसूरत और प्यारे जानवर हैं। इसके अंदर मैंने सारी की सारी 2 दांत पट्टें लगाई हैं। मैंने कहा छोटे जानवर नहीं लगाते, अभी सर्दी है, तो इस वजह से मैंने अपने दोस्तों के लिए बड़े जानवर निकाले। और दोस्तों, मज़े की बात ये सारी की सारी कराशुदा 1.5 महीना 2 महीने की गबन पट्टें अल्हम्दुलिल्लाह से। बाई कैमरे से आपको जानवर दिखाते हैं और इनकी वैक्सीनेशन भी करवा के देंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। और पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी मौजूद है। अगर आप लोग खुद आना चाहते हैं तो आप लोग खुद आएँ। जिस तरह आप लोग मुझे मंडी में सपोर्ट करते हैं, वैसे ही मुझे अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे अपने फार्म के जब जानवरों सपोर्ट किया करें, लाइक किया करें और शेयर लाजमी किया करें। तो अभी बाई कैमरे से आपको जानवर दिखाते हैं, ज़्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं करते मेरे भाई। अभी बाई कैमरे की वीडियो आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही खूबसूरत और प्यारे जानवर अल्हम्दुलिल्लाह से, सारे के सारे बराबर के। टोटल 10 जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, सारी की सारी कराशुदा पटने अल्हम्दुलिल्लाह से। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये आपको मिल जाएंगे। आगे इनके चेहरे में आपको दिखा दूँ पहले, फिर इनके हवाने वगैरह भी एक एक करके दिखाता जाऊँगा अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग चेक कर लेंगे। 3 पे आ रही है, ये देखें माशाल्लाह से। हो जी, ये देखें, ये 4 पे, 5 पे, 6 पे, 7, 8, 9 और ये वाली माशाल्लाह से 10 पे आ रही है। ये मेरे दोस्तों 10 जानवरों की लाड है। जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। ये मेरे दोस्तों सारी की सारी खूबसूरत। और मज़े की बात है इसके अंदर छोटी कोई नहीं है, सारी बराबर की। क्योंकि मैंने कहा सर्दी का मौसम जा रहा है तो बड़े जानवर निकालते हैं। अक्सर दोस्त फिर शिकायतें भी करते हैं, तो इस वजह से। तो आजकल जो ऑनलाइन पे फ्रॉड वगैरह हो रहा है, यार कैसे हो सकते हैं? आप लोग मुझे खुद बताएं, आप लोगों के साथ फ्रॉड क्यों हो रहा है? मैं आपको बताता हूँ। दोस्त आपको रेट कम दे देते हैं और शनाख्ती कार्ड किसी और बंदे का यूज़ करते हैं। यही जानवर अगर आप लोग मुझसे लेना चाहते हैं, आप मेरी कॉल पे आएँ, मुझे वीडियो कॉल में मुझे देखें अल्हम्दुलिल्लाह से। इसलिए मैं अपनी वीडियो इसलिए बनाता हूँ ताकि आप लोगों के साथ कोई फ्रॉड वगैरह ना हो। अभी मैं आपको एक एक करके दिखा देता हूँ मेरे प्यारे भाई, फिर भी आपको नकोड़े दिखाऊँ। ये देखें, सारी की सारी मज़े की बात ये मोनी अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल खूबसूरत और आउट क्लास जानवर हैं। एक एक करके मामूली खाल। और मज़े की बात ये माशाल्लाह से 1.5 महीने से 2 महीने की कन्फर्म गबन है और सारी की सारी 2 दांत है। मज़े की बात ये भी होगी मेरे प्यारे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर 1 पे फीमेल आ रही है। इसकी भी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने बहुत ही ज़बरदस्त और आउट क्लास चीज़ है मेरे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। एक एक करके भी आप दोस्तों को दिखा रहा हूँ। प्योर गुलाबी और राजनपुरी माशाल्लाह से। इसकी निशानी क्या होती है बिल्कुल ये देखें, तोता शेफ में नकोड़ा देखें और इसकी क्वालिटी और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। ये नंबर 1 पे आ रही है। वीडियो पूरी देखनी है आपको, एंड में चला फिर आके भी दिखाऊंगा मेरे दोस्तों। ये आ रही है माशाल्लाह से दोस्तों नंबर 2 पे। इसकी भी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने, सारे के सारे खूबसूरत और ओरिजिनल जानवर। ये दोस्तों 2 नंबर पर आ चुकी है। अभी मैं अपने दोस्तों को 3 नंबर वाली दिखाता हूँ। मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर भी करना मेरे दोस्तों। मैं आप दोस्तों के लिए चुन चुन के जानवर निकाल के आता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। लोगों की तरह मैं आपको 50 की लाट नहीं दिखाता, मैं 10 जानवरों की लाट दिखाता हूँ। इसके अलावा अगर आपको चाहिए आप मेरे साथ रब्ता करें। आपको 50 चाहिए, 100 जानवर भी चाहिए, वो मैं आपको दूंगा। 10 जानवर इसलिए दिखाता हूँ सैंपल के तौर पे, ताकि आप लोगों को अंदाज़ा भी हो जाता है और जो नए दोस्त होते हैं उनको एक्सपीरियंस भी हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह से। तो मेरे प्यारे भाई ये 3 आ चुकी हैं। अभी आपको 4 नंबर वाली दिखाता हूँ। इनके हवाने वगैरह भी मैं आपको दिखा दूँ मेरे दोस्तों। ये देखें कितना प्यारा है, ये देखें कितना बड़े इसके थाना। ये देखें नंबर 1 पे आ रही है। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह से 2 नंबर पे कोई डबल थनों वाली भी नहीं होगी। और ये माशाल्लाह से आ रही है मेरे भाई नंबर 3 पे। ठीक हो गया, ये चेक कर लें। ये 3 जानवर मैंने आपको दिखा दिए। अभी 4 नंबर वाली दिखा देता हूँ मेरे दोस्तों। ये आ रही है माशाल्लाह से नंबर 4 पे, बिल्कुल ही खूबसूरत और आउट क्लास चीज़ है। इसका भी नकोड़ा देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है। ये 4 पे आ रही है। अभी आपको 5 नंबर वाली दिखाता हूँ। ये देखें मेरे दोस्तों सारी की सारी ओरिजिनल और गुलाबी फेस में नकोड़े वाली चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह से। एक एक करके मैं जानवर इसलिए दिखाता हूँ ताकि आप लोग अगर कार्गो में भी मंगवाए ना, आपको ये ना लगे कि शादेब भाई ने आपको वीडियो में क्या चीज़ दिखाई थी और अभी लाइव हमारे पास क्या चीज़ आई है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आ चुके हैं माशाल्लाह से नंबर 4। और अभी मैं आपको 5 नंबर वाली चीज़ें दिखा देता हूँ मेरे प्यारे भाई। हम उसे का नंबर 5 जले। ये देखें माशाल्लाह से दोस्तों नंबर 5 पे आ रही है। और इनका जो रेट है बिल्कुल ही निहायत ही मुनासिब रेट दूंगा अल्हम्दुलिल्लाह से। यूँ समझ लें आज मेरी तरफ से, अनम तो वैसे नहीं है लेकिन अनम की तरफ से एक मैं स्पेशल ऑफ़र देने वाला हूँ। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी चीज़ें, क्योंकि हमारे फार्म की जब भी वीडियो लगती है हमारी बेटी हमारे साथ होती है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखें ये 5 आ चुके हैं। शेखा मामू ये माशाल्लाह से दोस्तों आ रही है नंबर 6 पे। इसकी भी क्वालिटी देखें और ख़ूबसूरती आप लोगों के सामने है। एक एक करके दिखाने का मकसद यही होता है ताकि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी हो जाए और आपको गाइडलाइन भी कर सकें, ताकि आप लोग किसी बंदे से भी ऑनलाइन माल ख़रीदें
तो आप मेरी तरह से वीडियो बनवा के उनसे बात करें और वीडियो कॉल में देखें, फिर मैं देखता हूँ आपके साथ कौन फ्रॉड करता है। क्योंकि लोग शनाख्ती कार्ड मेरा भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे शनाख्ती कार्ड के ऊपर आपने कभी भी भरोसा नहीं करना जब तक मैं खुद आपके साथ वीडियो कॉल में बात ना करूँ। ये दोस्तों माशाल्लाह से आ रही है नंबर 7, इसकी भी क्वालिटी देखें और ख़ूबसूरती आप दोस्तों के सामने। मैं 8 नंबर लीजिए कर। ये दोस्तों 3, 4, 5, 6, 7 नंबर वाली ये आ रही है मेरे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल खूबसूरत और आउट क्लास चीज़ है। चला फिरा के भी दिखाऊंगा, कोई इसके अंदर लागर जानवर होगा या कमज़ोर होगा या कोई बीमार होगा वो मेरा होगा मेरे प्यारे भाई। तो आज की ये ऑफ़र देने वाला हूँ 10 जानवरों की, जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे निहायत ही मुनासिब रेट पर, जो भाई पहले रब्ता करेगा। ये 7 आ चुके हैं, मैं 8 नंबर लिखे का। अभी मैं आपको 8 नंबर वाली दिखा देता हूँ मेरे दोस्तों। ये मेरे दोस्तों आ रही है नंबर 8 पे, इसकी भी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने है, ये आप लोग चेक कर लें। अभी आपको 9 नंबर और 10 नंबर वाली दिखा देता हूँ। ये मेरे दोस्तों आ रही है नंबर 9 पे। अभी मैं अपने मामू को बोलता हूँ वो 10 नंबर वाली ले आता है अल्हम्दुलिल्लाह से, फिर आपको पूरी लाट एक साथ दिखा देता हूँ। चेक का यार, ये मेरे दोस्तों नंबर 10 पे आ चुके हैं। अभी मैं आपको चला फिरा के पूरी लाट एक साथ खड़ी करके दिखा देता हूँ मेरे प्यारे भाई, इनकी टांगें वगैरह सारा कुछ आपको चेक करा देता हूँ। ये मेरे प्यारे भाई अभी वीडियो के एंड में आप दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे मेरे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को सब्सक्राइब, लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर लाजमी कीजिएगा। ये दोस्तों 3 लाख रुपए का पैकेज है, जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये आपको 10 जानवरों की लाट मिल जाएगी। ठीक है मेरे दोस्तों, ये आप लोग चेक कर लें। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।